दुनिया के 3 सबसे ऊंचे बांध जिनको आप दूर से ही नहीं देख सकते हो, बल्कि इनके ऊपर जाकर आप तेज बहते हुए पानी को पास से नीचे गिरते हुए भी देख सकते हो। सबसे पहले नंबर पर भारत के गोवा में मौजूद सलोलिम बांध। इस बांध में एक होल बना है जिसके ऊपर इंसानों के आने जाने के लिए एक पुल भी बनाया गया है। सूखे के मौसम में यहाँ कम पानी होने की वजह से ये बांध अंदर से सूख जाता है, लेकिन बारिश के मौसम में इस होल से गिरता हुआ पानी देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। दूसरे नंबर पर हुवर डैम, जिसके ऊपर पैदल या गाड़ियां लेके भी घूमने जा सकते हैं। और तो और इस बांध की नालियों में एक तरफ से जाकर दूसरी तरफ से बाहर आ सकते हैं, लेकिन ऐसा तभी किया जाता है जब बांध में पानी का निकास रुका हुआ हो। तीसरा, ये चाइना का एक ऐसा बांध है जिसके गेट को हाथ से नल की तरह खोला जाता है। इसको खोलते समय बहुत ही सावधान रहना पड़ता है, क्योंकि अगर आप इस पानी की चपेट में आ गए तो आपके हड्डियों का चूरा बन जाएगा।